अगर 1 साल के अंदर है तो रिले का नहीं पड़ता है ना। किसी भी चीज़ करना पड़ता, सर्विस रिले तो छोड़ो, सर्विस चार्ज ना पड़ता, रीडना पड़ता, किसी भी चीज़ करना पड़ता 1 साल के अंदर। यार काम करता है। पंखा बंद कर दीजिए। अच्छा, इसमें भी ये बताएगा कि मतलब कितना मात्रा में रहना चाहिए गैस? बकाओ ना कहीं से इसमें जल के दूरी चक्कर में पहले आप हाथ लगाए, हम बाद में। हाथ लगाऊंगा तो ध्यान तो दूरी से चलेगा। ये तो काम करे से पहले पूछ लो, काम करे के बाद पूछ लो। तुरंत पसीना हो रहा है। इसकी जितनी खुराक है उतना ही लेगा, ना ज़्यादा लेगा ना कम लेगा। ज़्यादा हो जाएगा कूलिंग नहीं करेगा, कम हो जाएगा कूलिंग नहीं करेगा। इस कंप्रेसर की जो है 0.0 है।